हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। और मैं हूं श्वेता। आज मैं आप सबके साथ एक बहुत ही असरदार काढ़ा की रेसिपी शेयर करने वाली हूं। अगर आपको सर्दी जुकाम या काफ़ी लंबे टाइम तक खांसी है तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिए। इससे आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलने वाला है और बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है 1/4 चम्मच अजवाइन है, एक छोटा टुकड़ा है दालचीनी का, 2 इलायची और 6-7 दाने काली मिर्च के, 4 लौंग, एक टुकड़ा अदरक का है, तुलसी के पत्ते लिए हैं मैंने, आधा चम्मच हल्दी है और गुड़ है। यहाँ पे मैंने 2 टुकड़ा गुड़ लिया है और ये सामग्री जो है 2 कप काढ़े की सामग्री है। और सबसे पहले हमें क्या करना है कि जो अजवाइन, दालचीनी, इलायची, काली मिर्च, लौंग है इसे डालेंगे और इसके साथ में अदरक और तुलसी का पत्ता भी हम डाल देंगे खलबट्टे में। इन सब चीज़ों को एक साथ डाल के हमें कूटना है। और ये देखिए, ये खलबट्टे में मैंने इसे डाल दिया है। तो चलिए अब हम इसे कूट लेते हैं। बहुत ही असरदार काढ़ा बन के तैयार होता है, इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है ये। और ये देखिए, इसे मैंने ऐसे कूट लिया है। तो चलिए आगे की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले गैस पे मैंने पैन रखा है और उसमें डालेंगे पानी। मुझे 2 कप काढ़ा बनाना है तो मैं 4 कप के लगभग पानी इसमें डाल रही हूँ। और पानी को हमें गरम करके बॉईल करना है। और ये देखिए, पानी में बॉईल आना शुरू हो चुका है। तो अब हम जो मैंने कूट के रखा था ना, ये सारी चीज़ों को इसमें डाल देंगे और साथ में इसमें हल्दी और गुड़ भी डाल देंगे। अगर आपके पास कच्ची हल्दी है तो उसे भी आप कद्दूकस से ग्रेट करके इसमें डाल सकते हैं, नहीं तो आप हल्दी पाउडर डालिए। और बस इन सबको अच्छे से मिलाएंगे और अब इसे हमें पकाना है। और इसे हमें इतना पकाना है कि ये जो 4 कप पानी है ये पूरा पक के आधा हो जाए, 2 कप के बराबर हो जाए। तो ऐसे ही इस काढ़े को हमें पकाना है। और ये काढ़ा बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आपको सर्दी है, जुखाम है, बुखार है, बॉडी पेन हो रहा है और खांसी कभी कभी आती है कि लंबे टाइम तक हमें खांसी आती है, जल्दी ठीक नहीं होती, तो इसे आप पिएंगे तो इससे आपको बहुत आराम मिलेगा और इन सब चीज़ों से इससे आपको छुटकारा मिल जाएगा। और इसकी सबसे ख़ास बात ये है कि ये काढ़ा अगर आप बना लेते हैं, मॉर्निंग में इसे आप बना लेते हैं तो दिन में 2-3 बार इसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एक बार बनाने के बाद आप इसे शाम तक, रात तक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसे धीमी आंच पे पकाना होता है। जब इसमें बॉयल आना शुरू हो जाए तो इसे हमें धीमी आंच पे पकाना है। और सबसे ख़ास बात कि जब ये काढ़ा हम पिएंगे तो उसके आधे घंटे या 1 घंटे तक आप कोशिश यही करिए कि आप पानी ना पीजिए, क्योंकि ये काढ़ा पीने के बाद अगर आधे या 1 घंटे तक आप पानी नहीं पिएंगे तो ये बहुत ही जल्दी असर करेगा और बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और इससे आपकी इम्यूनिटी पावर भी बहुत स्ट्रॉन्ग होती है। तो अगर आप अपनी डेली रूटीन में सुबह शाम जैसे आप चाय पीते हैं ना, वैसे आप अगर इसे पिएंगे, अगर आपको बहुत जल्दी सर्दी खांसी होती है या एलर्जी की समस्या है जिससे कि बार बार छींक आना और सर्दी जैसा लगना, तो इसमें ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। और ये देखिए, ये काढ़ा हमारा बिल्कुल बन के तैयार हो गया है। पीने में भी ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। ऐसा नहीं है कि ये बहुत कड़वा है या इसका स्वाद अच्छा नहीं है। बच्चे भी इसे पी सकते हैं, बड़े भी पी सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, घर पे रहिए। बाय बाय एंड टेक केयर।